HCl का हम हाइड्रोक्लोरिक एसिड लेते हैं, HCl। उसके बाद में जिंक मेटल लेते हैं। HCl और जिंक मेटल की रिएक्शन होने के बाद में हाइड्रोजन गैस रिलीज होगी। हाइड्रोजन गैस पॉप की साउंड के साथ में जलती है। उस एक्सपेरिमेंट को हम देखेंगे। ये जिंक मेटल इसके अंदर हम डाल रहे हैं। ये हाइड्रोजन गैस निकलना शुरू हो गई है बबल्स की फॉर्म में। ये पॉप की साउंड में बताया था आपको निकलती है। इसका एक्सपेरिमेंट डायरेक्ट देखेंगे। ये हाइड्रोजन गैस है। ये जितनी बार निकलेगी उतनी बार ही हम इसको चेक करते रहेंगे। ये निकली हाइड्रोजन गैस, दोबारा फिर निकल रही है हाइड्रोजन गैस। ये हाइड्रोजन गैस चल रही है आपकी। हाइड्रोजन गैस के कारण ये ऊपर आपको दिख रही है।